हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अवर चैनल। आ चुके हैं फिर से आपके लिए एक और बहुत ही धमाकेदार वीडियो लेके। आज की जो वीडियो में होने वाला गेम वो बच्चों के मुंह से सुनिए गाइस। गाइस हम खेलने वाले हैं आज गैस द साउंड चैलेंज। बहुत अच्छा गेम है। अभी हमें आंखें बंद करके आवाज पहचाननी होगी। अगर गलत हुआ तो फनी पनिशमेंट। गाइस चैलेंज से पहले लाइक सब्सक्राइब जरूर करना। भाई सबसे पहले एनिमल साउंड करते हैं इनके साथ। दोनों बच्चे देखो लाइन में आ चुके हैं, एनिमल साउंड करते हैं भाई। फर्स्ट एनिमल साउंड आने वाली है भाई। एनिमल साउंड करो स्टार्ट बच्चों। यस। तो फर्स्ट एनिमल साउंड है क्वैक क्वैक। अभी बताओ। मुझे लगता है शेर। तो बच्चों बताओ किस चीज की आवाज लग रही है, बताओ भाई। मुझे लगता है शेर। अरे ये तो बतख है। हाँ भाई कुणाल राइट है भाई, बिल्कुल ये तो बतख है। मनीष का रॉन्ग हो चुका है, इसलिए मनीष को मिलेगी फनी पनिशमेंट गाइस। तो मनीष तुमने शेर कैसे बोला? अरे मैंने तो शेर करने के लिए बोला। अच्छा तभी मैं सोचूं भाई शेर कैसे बोल रहा है, ये तो शेर करने के लिए बोल रहा था भाई। कुणाल क्या पनिशमेंट दी जाए मनीष को? फनी पनिशमेंट होनी चाहिए कोई। सोचो सोचो जल्दी बताओ भाई सोच के। मनीष को दी जाए मगरमच्छ की चाल। अरे भाई ये कहाँ से ढूंढ के लाया भाई मगरमच्छ की चाल। मनीष तो तुम्हें दी जाती है मगरमच्छ की चाल की पनिशमेंट। जल्दी से शुरू करो भाई, मगरमच्छ की चाल स्टार्ट करो। ये भाई ये सच्ची में बड़ा मगरमच्छ है भाई, भारी मगरमच्छ आ चुका है देखो गाइस। ये भाई मगरमच्छ है। तो अब भाई राउंड 2 करते हैं भाई। राउंड 2 करें क्या? अच्छा राउंड 2 करें क्या? भाई राउंड 2 आने वाला भाई, और बच्चे इतनी मेहनत कर रहे हैं भाई, तो बच्चों के लिए एक लाइक चैनल को और सब्सक्राइब करना तो बनता है भाई। और स्पोर्ट दिखाइए भाई, ऐसे ही ऐसे मज़ेदार चैलेंज हम आपके लिए लेके आते रहेंगे। देखिए राउंड 2 आ चुका है भाई। राउंड 2 के अंदर कोई भी कार्टून की आवाज़ होने वाली है, तो कोई भी कार्टून की आवाज़ सुनने के लिए तैयार हो बच्चों? तो भाई कार्टून की आवाज़ है पिका पिका पिकाचू पिकाचू। अरे कुणाल कुछ तो सोच। अरे मनीष कुछ तो सोच। सोच भाई सोचो सोचो किसकी आवाज हो सकती है भाई? ये तो बहुत टफ है। कुछ टफ है क्या भैया? कुछ कम क्या हो सकता है भैया? कुछ तो हिंट दो। हिंट दे क्या? हिंट दे। वो येलो कलर का कार्टून होता है और ऐसे ही करता रहता है पिका पिका पिकाचू। ऐसे करता रहता है। अरे समझ गए भाई, राइट आंसर। गाइस राउंड 3 आ चुका है। राउंड 3 के अंदर भाई फेस घुमा लो भाई, फेस के पीछे आवाज आने वाली है। राउंड 3 के अंदर भाई किचन की साउंड हो सकती है, जैसे कि भाई स्पून ग्लास वगैरह वगैरह कुछ की भी साउंड हो सकती है भाई, चिप्स पैकेट वगैरह। तो दोस्तों स्टार्ट करें भाई। तो लो दोस्तों सबसे पहले आवाज आती है। ये तो स्पून की आवाज है। किस चीज? घूम के बताओ भाई, घूम के बताओ भाई किस चीज की आवाज है भाई? ये तो स्पून की आवाज है। अरे स्पून की आवाज। अच्छा ये किसकी ये आवाज तो टोकरे के ऊपर बजा रहा है। स्पून से बजा रहा भाई है? हाँ भाई। भाई ये तो क्रैकर की आवाज थी भाई, ये तो गलत बता दिया भाई तुम दोनों ने भाई। अब मिलेगी भाई सजा, फनी पनिशमेंट मिलेगी भाई दोनों को। बताओ भाई क्या फनी पनिशमेंट चाहिए तुम दोनों को? हाँ ये मस्ती कर रहे हैं भाई बच्चे के साथ। फोरहेड टॉयज साउंड। टॉयज साउंड इसमें तो बहुत। अरे सच्ची में टॉयज साउंड पहचान सकोगे क्या? अरे कहना क्या चाहते हो? टॉयज साउंड को कुछ भी हो सकती है भाई, जैसे कि रबर डक वगैरह वगैरह कुछ भी हो सकता है। ठीक है टॉयज साउंड। तो स्टार्ट करें? चलो राउंड कर लो भाई। चलो स्टार्ट करते हैं। क्वैक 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 क्वैक। अभी बताओ भाई कौन सी साउंड है भाई? ये बताओ भाई कौन सी आवाज है? अरे भाई कुणाल थोड़ा सा मिस कर गया था, लेकिन सही बता दिया गाइस, सही आंसर। इसी के साथ भाई एक बनता है डांस भाई, इसी के साथ बनता है डांस। ये
गाइस जीतने के बाद लोगों का इनका भाई एटीट्यूड देख रहे हो गाइस, ये भाई जीत चुके हैं। Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Oh, you wanna choke? गाइस कमेंट में बताया हम अगला चैलेंज कौन सा करें। यस, इस वीडियो को लाइक करें तो सब्सक्राइब